राम राम भाइयों, हमारे चैनल बुलिश हंटिंग में आपका स्वागत है। जैसे कि हमने अपने पुरानी वीडियोस में बात की थी कि हम डिफेंस सेक्टर के स्टॉक के ऊपर एक पूरी वीडियोस की सीरीज लाने वाले हैं। ये उस सीरीज का लास्ट स्टॉक है। स्टॉक का नाम है आस्त्रा माइक्रोवेव लिमिटेड। स्टॉक का नाम है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, आस्त्रा माइक्रोवेव प्रोडक्ट्स लिमिटेड। ठीक है, इसके अबाउट में देख पा रहे कि आस्त्रा माइक्रोवेव प्रोडक्ट्स किस बिजनेस में एंगेज्ड हैं, मतलब क्या डिज़ाइन करते हैं, डेवलप करते हैं, मैन्युफैक्चर करते हैं। ठीक है, बेसिकली वो रेडियो फ्रीक्वेंसी एंड माइक्रोवेव सिस्टम जो डिफेंस और स्पेस, एरोस्पेस डिफेंस में यूज होती हैं, उस सेक्टर में कंपनी आती है। और डीप में जाना तो आप की पॉइंट्स में जाके देख सकते हैं। ठीक है, इसका मार्केट कैप देख लेते हैं, 7,622 करोड़ का स्मॉल कैप कंपनी है। ROC 18.8% का है, जो कि बहुत अच्छा है। ROE 15.0, मतलब 15% का ROE बहुत अच्छा है। डेब्ट टू इक्विटी 0.25 है। ठीक है, ये सब बहुत एक पॉजिटिव चीज़ है। और आपको एक वीडियो में एक अच्छी चीज़ बताना है कि स्टॉक का PE रेशियो आप एक एवरेज देख पा रहे हैं 74 का है। ठीक है, और इस टाइम पे स्टॉक चल रहा है 56, तो ये अंडर वैल्यूड है 1 ईयर के हिसाब से। ठीक है, 3 ईयर के हिसाब से 54 इसका मीडियन आप देख पा रहे हैं और 56 चल रहा है, मतलब ओके। 5 ईयर के हिसाब से 44 है और ये चल रहा है 56। तो वह हमें 1 ईयर, मतलब हम क्या स्विंग ट्रेड करते हैं, लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट नहीं। 20 to 30% मार्जिन गेन होता है, हम निकल जाते हैं उसमें से। ठीक है, आप देख पा रहे हैं 56 का है और इसका मीडियन है 74। ओवरली अंडर वैल्यूड है और ये ऊपर जाएगा। क्वार्टरली पे सेल्स पे नजर डालते हैं, परफेक्ट है। यहाँ पे देखिए 100 से होते होते 231, 353, ऑलमोस्ट डबल। फिर अचानक से 155 अपने नॉर्मल पे आ गया। आ जाते एक बार इसके प्रॉफिट्स पे। ग्रो किया यहाँ लॉस में आया जून 2023 के क्वार्टरली में, फिर वापस ग्रो किया। अब अचानक से देखिए 57, 70 में, फिर 9.35, गंदा डाउनफॉल। ठीक है, बस एक क्वार्टर पे हम जज नहीं कर सकते। टैक्स भी कंपनी टाइम टू टाइम भी भरी है और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी सही है। ठीक है, आ जाते इसके P&L पे। 1 ईयर का जो इंपॉर्टेंट होता है क्वार्टरली से। सेल्स ट्रेलिंग 12 मंथ तक देख लिए 930 है। ठीक है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी अच्छा है। अदर इनकम भी कंपनी को अलग अलग जहाँ से इनकम आ रही वो भी सही है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स देख लेते हैं, अच्छा है, पॉजिटिवली ग्रोथ है, टैक्स भी बढ़िया है, नेट प्रॉफिट भी अच्छा है। ठीक है, तो ये सब पॉजिटिव इंडिकेशंस है। बैलेंस शीट पर नज़र डालते हैं। रिजर्व्स में कंपनी के 1000 करोड़ लगभग पड़ा है। बोरोविंग्स 238 CR की है, कोई मतलब नहीं रखती। फिक्स्ड एसेट्स कितने, 170 CR के कंपनी का फिक्स्ड एसेट्स है। लैंड होंगे, कार होगी खुद की, बहुत सारी चीज़ें हो सकती है। कंपनी का वर्क इन प्रोग्रेस में 13 करोड़ लगा है। इन्वेस्टमेंट 24 की है। ठीक है, आ जाते हैं अब कंपनी के टेक्निकल चार्ट पे। ठीक है, एक बार टेक्निकल चार्ट पे नज़र डालते हैं कि क्या हुआ। ठीक है, माफ़ी चाहूँगा। अब यहाँ से देखिए, आपको दिखा देता हूँ। कंपनी कंसोलिडेट प्रॉपर की यहाँ से एक पॉइंट आया। ठीक है, कंपनी ने कंसोलिडेशन कितने टाइम तक किया आपको दिखा देता हूँ। कंपनी ने कंसोलिडेशन मतलब अपने एक प्रॉपर कितना 2117 डेज के लिए कंपनी इसी रेंज में कंसोलिडेट करती रही। फिर अचानक से ऐसा क्या हुआ कि यहाँ से कंपनी बिना कुछ किए, अच्छा ऐसा भी नहीं कि हज़ारों करोड़ में इनका प्रॉफिट आ रहा है, टैक्स अच्छा अब वो कर रही हैं, ग्रो कर रही हैं कि 5000 CR इनका प्रॉफिट है, 350% कंपनी बढ़ गई। कितने से, मात्र 411 दिन में। रीजंस क्या है, इसलिए तो ओवर प्रॉफिट बुकिंग हो रही है। ऑपरेटर्स, क्या रीजंस है, ऑपरेटर्स उनको एक बेसिक सी चीज़ है, कैंडल से भी आप पहचान सकते। देख रहे हैं क्या, कोई रीज़न नहीं है, कंपनी में कुछ न्यूज़ नहीं आई, कुछ नहीं, अचानक से स्टॉक बढ़ गया। इधर भी आप देखिए, तो मतलब बिना सर पाँव हाथ के जब कुछ बढ़ेगा तो क्या होगा, ओवरली प्रॉफिट बुकिंग तो होगी ना। यहाँ लोग ने बेचना चालू की, सेलिंग शुरू किया। ठीक है, अब उनको देख के ऑपरेटर्स ने जब सेलिंग शुरू की तो RI वाले भी डर गए और वो भी बेचना चालू किए। तो ऐसा कोई सीन नहीं है। मैंने सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है आपको पता है, पैसे किससे बनते हैं? पैसे ट्रेडिंग व्यू से नहीं बनते हैं। पैसे किससे बनते हैं आपको पता है? पैसे बनते हैं
स्क्रीनर से, ठीक है, जहां आपको बैलेंस शीट देखनी पड़ती है कि कंपनी में क्या चल रहा है, क्या उसकी प्रॉफिट्स आए, क्या लॉस आए, कंपनी डेब्ट में है कि नहीं, कंपनी के रिजर्व्स में कितना पड़ा है, ये सब चीज़ों से वेल्थ बनती है। तो टेक्निकल चार्ट्स तो चेंज होते रहते हैं, बट सेबी को कंपनी को अपना प्रॉपर बैलेंस शीट भेजना पड़ता है, ठीक है। तो ये हमारे कंपनी के एनालिसिस है, ठीक है, और सारे जो हमारे एनालिसिस है, जो भी हम इसमें ढूंढ रहे हैं, जो भी, वो सब पब्लिकली अवेलेबल डेटा पे, ठीक है। तो हमारे हिसाब से हमारा ओपिनियन है एंट्री यहाँ पे आए तो बनानी चाहिए, आप यहाँ भी बना सकते हैं, ठीक है। और माफ़ी चाहूँगा, और टारगेट हमारा रहेगा इतना, ठीक है। तो अगर हम यहाँ से देखें फर्स्ट ऑफ ऑल, तो अपने को मिलता है 31% का गेन, ठीक है। अब यही चीज़ हम जब देखते हैं अपने MA के नीचे या यहाँ से एंट्री लेते हैं, तो हमें मिलता है ऑलमोस्ट हमारे कैपिटल का 50%, ठीक है। दोनों बुरी चीज़ नहीं, आप कहीं से भी एंट्री बना सकते हैं। तो अगर भाइयों आपको हमारी नॉलेज या हमारे टीम के एफर्ट्स पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करें और अपने दोस्तों को भी बताएं, और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें याद से, और बेल आइकन को भी क्लिक करें। मिलते हैं अगले वीडियोस में भाइयों, राम राम। ऐसे और भी सीरीज लाएंगे हम।